हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर वीडियोस डिवाइस फिक्सर। आज हमारे पास आई है मोटो रेजर 50 अल्ट्रा, जो कि इसमें दो प्रॉब्लम है। हिंज की भी प्रॉब्लम है, जो ये पूरी तरीके से ओपन नहीं हो रही है, इससे ज़्यादा ये ओपन नहीं हो रही है, जिसके कारण इसका जो हिंज है, हिंज में प्रॉब्लम है। ये ब्रेक हो चुकी है एक साइड से, वन साइड से, इसकी वजह से ये पूरी ओपन नहीं हो रही है। और साथ ही साथ इसकी डिस्प्ले भी जा चुकी है। तो हम इसमें लगाने वाले हैं विद फ्रेम डिस्प्ले, जिसमें कस्टमर का हिंज का भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और जो डिस्प्ले का प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगा। और इसमें एक प्रॉब्लम और भी है, कभी कभार कस्टमर बोल रहे थे कि इसका डार्क मोड ऑन नहीं होता है, और ये प्रॉब्लम डार्क मोड, वाईफाई, ब्लूटूथ, ये सारी प्रॉब्लम ज़्यादातर जो मिडल स्ट्रिप होती है उसके वजह से ये प्रॉब्लम आती है। मिडल स्ट्रिप के डैमेज होने की वजह से उसमें जो बार बार ओपन बंद करते हैं, उसके वजह से ये प्रॉब्लम फेस होती है। तो आज हम जो लगाने वाले डिस्प्ले वो दिखाते हैं। हम इसमें लगाने वाले हैं मोटो रेजर 50 अल्ट्रा की ये जेन्युइन डिस्प्ले लगाने वाले विद फ्रेम के साथ। इसकी हिंजेस पूरी 100% ओपन होगी, पूरी फ्रेश पीस रहने वाली है ये। विद फ्रेम लगाने से इसका जो मिडल स्ट्रिप का प्रॉब्लम है, ये भी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और जो हिंज उसकी पूरी ओपन नहीं हो रही थी, ये पूरी 100% ओपन हो रही है। तो आइए देखते हैं किस तरीके से इसे चेंज करेंगे।
जैसे कि अभी ये पूरी तरीके से रेडी हो चुकी है। इसकी हिंजेस जो पूरी पहले नहीं खुल रही थी, अभी ये पूरी 100 ओपन हो रही है और इसकी डिस्प्ले ऑल वर्किंग हो चुकी है। इस तरीके से फ़ोन से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और किसी को फ्लिप वगैरह या फोल्ड में सैमसंग, मोटो, किसी भी ब्रांड की कंपनी की डिस्प्ले रिक्वायरमेंट हो या हिंजेस की प्रॉब्लम हो तो हिंजेस भी रिपेयर करके, या जिस तरीके से वाईफाई ब्लूटूथ की जो मिडल स्ट्रिप की प्रॉब्लम आती है वो भी चेंज करके मिल जाएगा। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।